ईवो स्किन ले लो, सस्ते दाम में ईवो स्किन ले लो। अरे जल्दी चल, वहाँ पर ईवो स्किन डिस्काउंट में मिल रहा है। ये ईवो स्किन कितने का दिया भैया? माँ जी वैसे तो मैं ये स्किन 2000 रूपए से कम में नहीं बेचता, पर ये दिन का आखिरी ईवो स्किन है तो आपको 1500 में ही दे दूंगा। हाँ भैया पैक कर दीजिए। तू चुप कर भैया, पास वाले शॉप में तो इससे ज्यादा सस्ते में मिल रहे हैं। तो जाइए वहाँ से ले लीजिए। वहाँ से लेना होता तो हम लोग क्या यहाँ पर अपना टाइम वेस्ट करने आते? अच्छा चलो आपको 1300 में ही दे दूंगा। नहीं भैया ये भी बहुत हो जाएगा। अरे माँ जी ये स्किन की एबिलिटी भी तो देखिए, इससे एनिमी को हेडशॉट मार दोगे ना तो वो मैप के बाहर जाके गिरेगा और आपकी तारीफ मैप के अंदर होगी। फिर भी भैया और डिस्काउंट लगाओ। माँ जी और कितना डिस्काउंट लगाऊं? भैया आपको देना है तो दो। अरे माँ जी ना मेरा ना आपका 800 में ही ले जाओ। नहीं और डिस्काउंट दो। इससे कम तो नहीं हो पाएगा। नहीं दोगे डिस्काउंट? बिल्कुल नहीं। देना है तो दो, नहीं तो मैं चली। माँ जी आप ही बताओ कितना डिस्काउंट लगाऊं मैं? मैं तो 150 रुपया देगा। क्या? मैं तो जा रही हूँ मैं। अरे रुकिए माँ जी ले जाइए 150 में। पता नहीं क्या मिला आपको ये गरीब का पेट में पेट शॉट मार